अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं कहवा जोशानदा। ये किसी भी आपको इंग्रेडिएंट्स जो हैं इसके वो किसी भी पंसार की शॉप से आपसे मिल जाएंगे। इसमें ये जो हैं ग्रीन लीव्स जो हैं इसमें ये जोशांदे के हैं, अनाब हैं, ये अनाब हैं, सौंफ है, मलट्ठी है, ये मलट्ठी है। इसमें हम जो है 2 अदद दालचीनी ऐड करेंगे, 3 इलायची ऐड करेंगे और इसके अंदर जो है वो सौंफ भी ऐड है। ये आपको किसी भी पंसार की शॉप से मिल जाएगा। जो कि अब सर्दियाँ आ गई हैं तो बच्चों के लिए और बड़ों के लिए ये बहुत मुफीद जो है वो रेमेडी है, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, सर दर्द के लिए। तो इसमें जो अनाब है ये खून के जो है वो खून को ज़्यादा करती है, जिन लोगों को खून की कमी है। इसमें जो है आयरन बहुत वाफर मिकदार में होता है, फास्फोरस। और दालचीनी जो है ये खून के बहाव को पतला करती है, ये जो है हार्ट के पेशेंट के लिए बहुत बेनिफिट है। सौंफ जो है वो जो है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छी है। मलट्ठी जो है वो गले के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छी है। एक पैन में हमने 4 to 5 ग्लास जो है वो हमने पानी ले लिया है, मैंने बड़े जो हैं वो ग्लास लिए है। इसमें हम अपने तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो ऐड कर देंगे। ये आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़ों को भी, बहुत बेनिफिशियल है क्योंकि सर्दियों का सीज़न आ गया है। हर किसी को चेस्ट इन्फेक्शन, गला ख़राब, गले में दर्द, गले में खराश, ये हर की ये जो है कफ़ के लिए बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और होममेड जो टोटके होते हैं वो तो बहुत बेनिफिशियल होते हैं, उनके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता। ये आप पंसार की दुकान पे जाएंगे तो उन्हें कहें कि हमें जो है वो करछी का जोशांदा चाहिए, तो वो आपको ये मिक्स ऐसा जोशांदा मिलेगा। चलें, जब हम इसको पकने के लिए रख देते हैं, जब तक, अब मैंने इसमें ऐड किए हैं 5 ग्लास ऑफ वाटर। तो जब हमारा जो है 1.5 से 2 ग्लास रह जाए, पक जाएगा, तो हम इसको जो है वो उतार लेंगे, इसको वो जो छलनी से छान लेंगे। और जो है इसमें जब हम पियेंगे तो छोटे बच्चे को हाफ़ चम्मच जो है या 1 टीस्पून देंगे या हाफ़ टेबल स्पून देंगे। और इसमें जो है वो शहद ऐड करेंगे हम। रेडी हो गया, अब हम इसको छलनी से भून लेंगे। और इसमें जो है वो जब पीना होगा इसमें जो है वो पानी ऐड करके, और 1 मग पानी ऐड करके और थोड़ा सा ये डाल के हम इसको पी लेंगे। और इसमें जो है वो शहद ऐड करेंगे। अब हम इसको छलनी से छान लेते हैं। जी गाइस, तो इसमें जो है अब ये है, मैंने इसको छलनी से छान लिया है। ये अब हम इसको स्टोर कर लेंगे। इसमें मैंने थोड़ी सी शुगर भी ऐड की है, तो आप ज़्यादा बेटर है कि जब आप इसको दें तो इसमें जो है शहद ऐड करें। मैंने जो है कहवा जो है ये जोशांदा जो बनाया था, इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड किया है और ये 2 कप बना दिए, इसमें अब शहद ऐड किया है। जी, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।